हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज तक मैंने जितने भी वीडियोस डाले टाटा अल्ट्रॉस के बारे में, उसमें मैंने सब में इसकी खासियत बताई। बिकॉज है इसमें सब खासियत ही है, बस एक प्रॉब्लम है जो कि जिनके पास ये 1.2 NA पेट्रोल होगी वो सब ये प्रॉब्लम फेस कर रहे होंगे। तो इसमें प्रॉब्लम क्या मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मैं देखिए अभी 4th गियर पे हूँ, ओके। एंड अगर मैं आप एक्सीलेटर में पैर रखूँगा तो आपको एक आवाज़ आएगी लेफ्ट साइड में हल्की सी एकदम। वो प्रॉब्लम एक्चुअली एयर फिल्टर में सब कार में जिनके पास ये 1.2 NA पेट्रोल है उनके सब में भी ये नॉइज़ आती है। अगर काफ़ी लोग ने गौर नहीं किया होगा, बट मैंने किया है। 4th एंड 5th गियर में जैसे आप थ्रॉटल में पैर रखते हैं वैसे आपको आवाज़ आती है। आप सुनिएगा, ठीक है। अब मैं रखता हूँ पैर एक्सीलेटर पे, आप सुनिएगा। ईयरफोन आप ज़रूर लगा लीजिएगा, तभी आएगी। तो आपने सुना होगा जैसे ही मैं एक्सीलेटर में पाँव रखता हूँ एंड एक्सीलेटर थ्रॉटल प्रेस करता हूँ तो हल्की से ट्रिर करके लेफ्ट साइड से आवाज़ आती है। वो एयर फिल्टर से आती है। एक्चुअली ये प्रॉब्लम नहीं है। ये हवा जब मतलब जो एयर निकलती है वो 4th एंड 5th गियर में मैक्सिमम एयर फ्लो होती है एयर फिल्टर से बाहर। तो जो एयर फिल्टर है NA पेट्रोल का वो नीचे तरफ फेस किया हुआ है, आप देख सकते हैं ओपन करके अपने बोनेट। तो आपको पता चले कि जो हवा है वो टकराती कहीं ना कहीं नीचे पे। ये कोई मतलब प्रॉब्लम नहीं है, हवा टकराती तो उसकी आवाज़ आती है। ये कोई इशू नहीं है। जो काफ़ी लोग, अगर किसी को भी डाउट होगा इससे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ये, तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस हल्की से ट्रिर करके साउंड आती है एंड इस साउंड में मैं कॉन्सेंट्रेट किया हूँ। आप लोग शायद काफ़ी लोग ने नहीं किया होगा, एंड किया होगा तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिएगा लेफ्ट साइड से आपको आवाज़ आएगी। एक्सीलेटर में पावर रखता हूँ मैं, देखिए बार बार पावर रख रहा हूँ एक्सीलेटर में और छोड़ रहा हूँ। अब 5th गियर लगाता हूँ तो देखिएगा ईयरफोन जरूर लगाइएगा, तभी आपको इस प्रॉब्लम के बारे में पता चलेगा। तो जैसे कि मैंने आपको इस प्रॉब्लम के बारे में बताया, कोई बड़ा इशू नहीं है, बट ऐसा मुझे लगता है कि मतलब इसको फिक्स करना चाहिए टाटा को। हल्की जो साउंड आती है रेटलिंग की बोल सकते हैं आप, एकदम ट्र करके हल्की सी आती है। जैसे आप एक्सीलेटर में पाँव रखेंगे तभी आती है हल्की सी प्रॉब्लम। तो गाइस, ये अवेयर करने के लिए मैंने वीडियो बनाया है। सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है इसमें, सिर्फ यही प्रॉब्लम है। एंड ये कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं, कोई बड़ा इशू नहीं है। बट जैसे कि आप ईयरफोन अगर लगाए होंगे तो आपको समझ में आएगा। जैसे मैं पावर रखता था एक्सीलेटर में तो लेफ्ट साइड से हल्की सी एकदम रेटलिंग की साउंड ट्र करके एकदम हल्की सी, जैसे आप वो एयर फिल्टर की, मेरे हिसाब से जैसे कि मैंने एनालिसिस किया है उसके हिसाब से एयर फिल्टर से ही आती है वो आवाज़। तो मैं सेकेंड सर्विसिंग मेरी है कल, तो उसके बाद मैं देखता हूँ क्या करते हैं टाटा वाले। क्योंकि मैंने 4 महीने पहले प्रॉब्लम चेक कराई थी, तो वो बोले कि सब कार्स में ये प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, आप ध्यान मत दो करके। ऐसा थोड़ी ना होता है यार।